एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में आरव नाम का लड़का रहता था। उसे एक टूटी हुई घड़ी मिली जो हर रात 12 बजे चमकने लगती थी। एक रात घड़ी उसे समय के पीछे ले गई, एक रहस्यमयी जंगल में, जहां बोलने वाले पक्षी और उड़ने वाले घोड़े थे। वहां एक पत्थर में बंद परी ने आरव से मदद मांगी। उसने साहस दिखाया और जादुई मंत्र से परी को मुक्त किया। बदले में परी ने उसे एक इच्छापूर्ण तारा दिया। आरव ने अपने गांव की खुशी के लिए वह इच्छा मांगी और चमत्कार हो गया।